जापान के वैज्ञानिकों की एक टीम ने एक अविश्वसनीय खोज की है, जिसमें पौधों के एक दूसरे से बातचीत करते हुए वास्तविक समय के फुटेज कैप्चर किए गए हैं। साइंस अनुसार पौधे वायुजनित यौगिकों की महीन धुंध से घिरे होते हैं, जिनका उपयोग वे संचार करने के लिए करते हैं। ये यौगिक गंध की तरह होते हैं और आसपास के पौधों को खतरे की चेतावनी देते हैं। जापानी वैज्ञानिकों द्वारा रिकॉर्ड किए गए वीडियो से पता चला है कि पौधे इन हवाई अलार्मों को कैसे प्राप्त करते हैं और उन पर प्रतिक्रिया करते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा तो DIT Infos को फॉलो और सब्सक्राइब करना न भूलें।